cast and crew of Anupama, please. Congratulations to you, sir. And this is the moment we were all waiting for. May we please continue the applause and cheers for the entire cast and crew of the most amazing Anupama. We request you all to center stage. Mr. Piyush Jaiswal to be here with us. Qureshi sir, Dr. Anil Nair, ACP sir, and Ms. Archana Kocher to do the honors. For the entire cast and crew of Anupama. So, we're gonna utilize the time and start with you. How does it feel being a part of Anupama? So, congratulations. I would just say that we are blessed to do this show, this wonderful show called Anupama. I'd just like to thank Rajan sir for making such a wonderful show. And making us part of this and giving this opportunity to us. And we would just like to thank all the audience and entire nation for loving this show and making it number one. Yes, it is number one. And ma'am, we'd like to hear from you and of course Dr. Rajan as well. Thank you very much. Thank you, Director Star Production, Rajan sir, Romi sir, my entire writers team. Thank you very much. Thank you, Star Plus, for giving me this opportunity. Thank you. Congratulations, Anuj Shah! Thank you so much for honoring us. Thank you so much for honoring Anupama. On behalf of Anupama, the entire team, I'd like to thank Rajanji for believing in me and casting me for this wonderful role of a lifetime. Romesh sir, my director, we are all his puppets. We are only as good as a director, and he's the one who makes the show look so good. My entire cast members, Anupama ji, my ba, my favorite son, Paras, Sudhanshu was not here, the entire cast, Papuji, Pakhi, Toshu, Kinjal, Nandini, everybody. Thank you to them, to the writers, the fabulous writing, the wonderful dialogues that we speak, and the lovely story that you like. And thank you, God and our families, for supporting us to go out there and work and take care of home and hearth. Thank you, Rajan. Thank you for this brilliant award. It's called in appreciation by Global Excellency. Best Mom Entrepreneur and Influencer Digital Media, Dara Parekh. Thanks for changing my name. A most stylish and upcoming actress award. And changing even the gender. Thanks. And keep it. Yeah, and thanks for calling Rupali, Munal, Sumit, Gaikwad, most stylish fashion model. Thank you so much. Anyways, we take that. Thank you. Thank you. कैमरा पीछे ले ना सर एक साथ में आइए ना सर यहाँ सामने देखिए नोड़ा
ओके सर, ओके सर, थैंक सर। हेलो आप लोग का हुआ? नहीं अभी नहीं, एक सेकंड सर, एक सेकंड आप थोड़ा आगे आइए ना थोड़ा। हाँ हाँ बस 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 बहुत खुशी मिलती है क्योंकि 2021 का ये पहला अवार्ड है और ये जो अवार्ड मिल रहा है, जो अप्रिसिएशन मिल रहा है, ये सारी टीम अनुपमा को मिल रहा है। सो इट फील्स वेरी गुड एंड वेरी स्पेशल। तो सर जब अनुपमा आप लोगों ने सोचा था तो आपको लगा था कि इस तरह का प्यार मिलेगा? क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत टाइम से टॉप टीआरपी में है अनुपमा, क्या कहना चाहेंगे? हाँ थू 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 थू। हाँ मतलब बड़े दिल से बनाया गया शो है, बहुत अच्छे लोग जुड़े हैं इसके अंदर और उसमें हमारे सीरीज डायरेक्टर साहब हैं गोपाल जी, अल्पना जी, पारस इज देयर रिप्रेजेंटिंग द इंटायर टीम। सो आई थिंक अच्छे लोग साथ में मिले, अच्छा शो था, अच्छी स्टोरी है एंड आई एम हैप्पी कि ऑडियंस ने अप्रिशिएट किया। बहुत बहुत प्राउड फील होता है कि एक ऐसा शो ये लेकर आए हैं जो बिल्कुल ऑफ द ट्रैक था, जो बिल्कुल भी दूसरे शोज़ की तरह नहीं है, हर चीज़ में अलग है। उस शो को लोगों को इतना प्यार करना, इतना ज़्यादा सराहना, तो यू डेफिनेटली फील प्राउड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस टीम। इट इज़ अनुपमा एट द एंड ऑफ द डे इज टोटली टीम वर्क, सो यू फील वेरी प्राउड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस टीम। ऑडियंस से ऐसा कोई रिएक्शन मिला या फिर ऐसा कोई कमेंट मिला जो आपको जहन में रह गया हो? ये आपके प्रोड्यूसर बहुत अच्छे हैं। प्रोड्यूसर आपका अनुपमा, आपका डायरेक्टर भी बहुत अच्छे हैं, जहन में रह जाता है। बट ये है कि पहले मुझे सब लोग मोनिशा के कैरेक्टर से बहुत ज़्यादा जानते थे एंड नाउ दे टेल मी कि अब हम लोग वो रिलेट ही नहीं कर पाते दैट यू आर द सेम पर्सन हुज प्लेड मोनिशा, अब आप हमें बस अनुपमा ही दिखती हो। So that is the biggest compliment and that totally credit goes to him, to our director. Because he has made me Anupama. ये तो मतलब इन्होंने सोच के हम लोग को वहाँ पर भेज दिया, जाओ मैदान में लड़ो, पर लड़े ये हैं। सर एज अ कैप्टन ऑफ द शिप, जैसे मैंने कितना प्राउड फील होता है एज अ डायरेक्टर? जब काम को सराहा जाता है तो ऑफकोर्स बहुत खुशी होती है एंड इट्स ऑलवेज द टीम दैट मेक्स द शो। मुझे तो लगता है कि बस मैं कोशिश करता रहता हूँ और सारे एंजल्स मिल के काम पूरा करते जाते हैं और शो अच्छा बनाते जाते हैं। सर का कितना सपोर्ट मिला? आई थिंक पूरी इंडस्ट्री में राजन जी जैसा प्रोड्यूसर ढूंढना बहुत ही मुश्किल है। वो करेक्ट है, ब्लेस्ड और लकी कि हम डीकेपी का पार्ट है एंड आर एसोसिएशन, रमेश हमारा एसोसिएशन को 22 साल का है, विदाई से लेके रिश्ता का कहलाता है और अभी अनुपमा, सारे बिगेस्ट शोज डायरेक्टर्स कट प्रोडक्शन के रमेश जी ने सेटअप करे और उनका नया बेबी अनुपमा। सबसे बेबी हम पूरा टीम यहाँ पर है, आप लोगों से भी जानना चाहूँगा कि कैसा एक्सपीरियंस रहा पूरी टीम के साथ काम करने का और अब जब इतना एप्रिसिएशन मिल रहा है शो को और टॉप टीआरपी में, जैसे मैंने पहले भी मेंशन किया। सबसे पहले तो इट्स अ गॉड्स गिफ्ट, ऐसे प्रोजेक्ट बार बार नहीं बनते और बार बार हमारी झोली में भी नहीं आते। बस ये ऊपर वाले ने हमें बोला कि
आपके नसीब में और बहुत ही अच्छा लग रहा है। हम कब प्रोजेक्ट के साथ जुड़ गए, कब लोगों का इतना प्यार मिला, कब हम वो कैरेक्टर में घुस गए, हमें कुछ पता नहीं। हमारे डायरेक्टर, हमारे प्रोड्यूसर वही हमसे ये सब करवाते हैं। यस, वन मोर थिंग, आई वांट टू गिव अ क्रेडिट टू माय राइटर, जिनके डायलॉग्स हम बोलते हैं और वो लोगों के कान तक पहुँचते और दिल तक जाते। टोटली टोटली। अब जैसे दैट, जैसे बा ने कहा कि ऐसे प्रोजेक्ट बहुत कम बनते हैं, ऐसे प्रोजेक्ट वंस इन लाइफ टाइम मिलते हैं, जो आपका करियर यहाँ से वहाँ बदल जाते, दैट्स व्हाट हैपेंड विद मी एंड मेनी एक्टर्स इन आवर शो, लाइक ऑल दी एक्टर्स से सारे लोगों की जिंदगी बदल गई। आई जस्ट वांट टू थैंक राजन सर फॉर गिविंग अस दिस अपॉर्चुनिटी एंड मेकिंग सच वंडरफुल शो। एंड ऑब्वियसली ये एक ऐसा शो है जहाँ पर सारे कास्ट, क्रू मेंबर्स, जितने भी लोग हैं, वो एक फैमिली की तरह बन गए। लाइक माई मम्मी बींग माई मम्मी, like I call her mummy only, ये हमारी बा है, अगर आप पहचान नहीं पा रहे तो that's a बा, so everyone is like that close कि हम लोग एक दूसरे को character के नाम से ही बुलाते हैं, because we've become like a family। ये सब record करना मैं बाद में लूँगा जरा। सर, आज का जो award है, उसमें कौन सी category में nominate हुआ है शो, उस बारे में कुछ बताएं। अब मिलेगा हमारे लिए भी सरप्राइज, आपके लिए भी सरप्राइज रहेगा, जब हाथ में मिलेगा तभी बताएंगे भाई। और आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूँगा, 2021 के लिए क्या रेजोल्यूशन बनाया है? 2021 के लिए कि थोड़ा और डिसिप्लिन हो जाऊँ, थोड़ा चुप रहूँ, थोड़ा डाइट कंट्रोल करूँ और अनुपमा में जी तोड़ मेहनत करूँ, 22 में वापस मिले 100%। लिफ्ट से चल के आओ ना थोड़ा वहाँ से। हाँ मुझे अवार्ड मिला है, मैं भूल गई, मम्मा किसका मिला है? नहीं, कुछ और था, एक सेकेंड, मुझे याद नहीं। बेस्ट फीमेल चाइल्ड नहीं, वो तो निक में था, हाँ एंटरटेनर वाला निक में था। बेस्ट फेमस चाइल्ड एक्टर कुछ भी, तो मुझे अवार्ड मिला था बेस्ट फेमस चाइल्ड एक्टर का। मैं बहुत ही अच्छा फील करती हूँ और ये सब आपकी वजह से, आपका प्यार मुझे मिलता है, आपकी ब्लेसिंग्स मुझे मिलती है और वो मुझे और एनकरेज करती है और भी अच्छा करने के लिए, और बस ऐसे ही आप मुझे प्यार देते रहिए, अपनी ब्लेसिंग्स देते रहिए। ट्वेंटी ट्वेंटी में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आए और हमारे स्कूल्स भी बंद हो गए, सब कुछ ऑनलाइन होने लग गया, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट रहा ये ईयर, बट इस न्यू ईयर में हम यही होप करेंगे कि बहुत हैप्पी ईयर हो ये और हम इस ईयर में बहुत इन्जॉय करें। और आपने भी कोई रेजोल्यूशन बनाया आपने 2021 के लिए? जैसे आपने कहा कि बहुत बुरा रहा था, तो जो 2021 को थोड़ा सा नया करने के लिए? एक्चुअली सबको रेजोल्यूशन बनाना चाहिए कि किसी को भी स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए, और मैंने रेजोल्यूशन बनाया कि मैं डांस सीखूँगी, मेरा डांस थोड़ा सा छूट गया था, तो ऐसे ही बहुत सारे रेजोल्यूशन थे। ओके, थैंक यू सो मच। थैंक यू। पीछे
एंजॉय ये इधर में देखिए यहाँ पे हाँ इसे भाई तुमने एकदम सटा दिया है क्यों ना चेंज कर लेना तेरा कैमरा टाइम नहीं मिल पा रहा है कौन कौन सोलो कर दे हां बोलो सोलो छोड़ दे वो खोल दिया अभी तो तुम लोग खिला दो अरे यार मेरा अच्छे भी टूट जाएगा एक पीछे आ गया सुन रखो ठीक है हेलो कुछ ना तब तुम दादा साहब सेंटर से भी टूट गया ठीक है ओके मैम थैंक यू नमस्कार जी इधर थैंक यू मोबाइल में लिया Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. आज का जो अवार्ड है उसके बारे में कुछ बताइए कितनी एक्साइटेड है और क्या तैयारियां है क्या माइंडसेट लेके आए हैं मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ आज यहाँ पे हम लोग सब लोग मौजूद हैं क्योंकि एक तो जनवरी है एक नया साल शुरू हुआ है 2021 और इतने अच्छे मौके पे शुरू हो रहा है तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ और जो भी अवार्ड्स हैं आप जानते हैं ये सिर्फ मतलब टीवी नहीं बहुत ही अलग अलग जो भी है मतलब फिल्म मीडिया एंड यू नो सबके लिए है ये अवार्ड्स इसलिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज यहाँ पे आने के लिए और 2020 से क्या लर्निंग एक्सपीरियंस था थोड़ा सा उस बारे में बताइए क्योंकि सब लोग कह रहे हैं बहुत बुरा था तो बुरे में से कुछ ना कुछ तो लर्निंग लेनी बहुत जरूरी है मैं कहूँगी कि मैं ये नहीं मानती कि 2020 बुरा था मैं सिर्फ ये मानती हूँ कि 2020 हमें बहुत कुछ सिखा गया जैसे फैमिली कितना मायने रखता है कैसे आप कहीं नहीं गए थे सिर्फ घर पे थे हम लोग तो अपने फैमिली के साथ टाइम बिताना कितना इंपॉर्टेंट होता है तो ये मैंने सीखा 2020 से बहुत सारी नई चीज़ें भी की घर पर बैठ के एंड अभी फाइनली जब कोविड थोड़ा सा यू नो संभला हुआ है तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ नए नए प्रोजेक्ट्स के लिए और 2021 के लिए क्या रेजोल्यूशन बनाया है रेजोल्यूशन यही है कि मैं बहुत अच्छे से काम करना चाहती हूँ अपने पेरेंट्स को अपने फैंस को यू नो प्राउड करना चाहती हूँ तो नए नए इंटरेस्टिंग रोल्स करना चाहती हूँ तो ये मेरा 2021 का रेजोल्यूशन है तो क्या अपकमिंग प्रोजेक्ट है थोड़ा सा अगर आप अपने फैंस को बता दें बिल्कुल मैं एक वेब सीरीज़ पे काम कर रही हूँ ऑल्ट बालाजी के साथ मैं क्रैश कर रही हूँ जिसमें मैं आलिया का कैरेक्टर निभा रही हूँ तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ उसके लिए मेरा फर्स्ट वेब शो है तो सब फैंस वेट कर रहे होंगे ऑफकोर्स बहुत सारे म्यूजिक वीडियोज़ हैं जो लाइंड अप है तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ 2021 के लिए अनुष्का इसके अलावा KGF 2 का ट्रेलर टीज़र आया है जिसने एक दिन में 100 मिलियन क्रॉस कर लिए क्या कहना चाहेंगे देखा आपने और देखा तो कैसा लगा मैं अभी तक अनफॉर्चुनेटली ट्रेलर नहीं देखा है बट इट्स सो अमेजिंग कि उन्होंने एक दिन में इतने यू नो व्यूज़ किए हैं बट आई जस्ट वांट टू विश कॉन्ग्रेचुलेशन टू द टीम एंड आई होप कि सबको बहुत मज़ा आया वो फिल्म देख के अनुष्का लास्टली बिग बॉस को कितना फॉलो कर पा रही है इस साल आप कौन सा फेवरेट कंटेस्टेंट है इस साल मैं ज़्यादा फॉलो नहीं कर पाई बिग बॉस यूजुअली आपको तो पता ही होगा मैं बिग बॉस इतना फॉलो करती हूँ बट इस साल मैं उतना नहीं कर पाई तो मैं इस साल किसको फॉलो करने में मेरे को पता नहीं है बट लेट्स सी जो भी बेस्ट है वो विन करे थैंक यू सो मच हैप्पी वेल मैं एक्ट्रेस हूँ तो मुझे ऑब्वियसली एक्टिंग फील्ड के लिए ही अवार्ड मिला है तो उन्होंने मुझे मोस्ट वर्सेटाइल एंड टैलेंटेड एक्ट्रेस का अवार्ड दिया है विच आई एम वेरी ग्लैड एंड वेरी फॉर्चुनेट टू रिसीव दिस अवार्ड And yes, it has been a great start of 2021. Nothing can be better than this, right? Resolution hota hai, har bar fail ho jata hai. So this year there is no resolution. Only thing is that because in 2020 I learned a very important message in life that all is important is to survive in life, right? So yes, looking for more and more opportunities to work and be happy. So any of your upcoming projects?
Yes, there is a movie called Modi Ji Ki Beti which is ready for release, so soon you will see me in that film. Thank you so much. Happy New Year. Happy New Year, मैं आपको भी बस सब बढ़िया मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि FMBAF ने मुझे यूथ आइकॉन और फिटनेस कैटेगरी में अवार्ड दिया है और मुझे लगता है ये बहुत ज़रूरी अवार्ड है क्योंकि हमारे देश में आज सबसे बड़ी जो एक ज़रूरत है वो फिटनेस की है। कोविड के चलते 2020 में बहुत कुछ ऐसा हुआ है कि लोगों ने बहुत रियलाइज़ किया है कि फिटनेस कितनी ज़रूरी है। सो इस कैटेगरी में अवार्ड मिलना मुझे बहुत बहुत खुशी हो रही है। और 2021 के लिए क्या प्लान्स है, क्या रेजोल्यूशन बनाया आपने? 2020 से पहले मेरा सबसे बड़ा जो काम था वो था मॉडलिंग, एक्टिंग और कराटे, जहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती थी और वही एक बात खलती है और ऑलरेडी मेरे ट्रैवलिंग शुरू हो गए हैं एंड आई थिंक आई एम लुकिंग फॉरवर्ड फॉर 2021 absolute traveling, shooting, all of it. And any upcoming project you'd like to share with us? Yes, I am doing a lot of modeling projects. Apart from that, I will be traveling to London for a film shoot and lots many things happening and 2021 will reveal it all. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Wish you all a very, very happy new year. Stay safe and travel soon. Thank you. Well, I got this beautiful award of dedication, professionalism and best most promising Bollywood face award, and I'm really, really thankful because I started my journey with absolutely nothing and I hail from New Delhi. I started my modeling jobs, print jobs, RAM jobs in Delhi. I did my training from Prasad Vidapa Institute, Bangalore, and my acting training from New York Film Academy, US. And now I'm here in Mumbai. So I have already gotten some South Indian movies, Telugu cinema, with Mahesh Babuji's relatives. So inshallah, let's see what happens now next. And I'm really, really hopeful because I'm in touch with one of my most favorite directors and producers of Hindi cinema industry. Actually, to be recognized is one of the most beautiful feeling. खुशी होती है बहुत, ह्यूमन नेचर है कि अगर आपको कोई सराहना दे तो आपको अच्छा लगता है, राइट? सो यू गेट मोटिवेटेड। आई एम अ वेरी पॉजिटिव पर्सन। 2020 वैसे भी हम सब लोगों के लिए कोरोना के वजह से, चाहे वो सब कोई भी हो, चाहे फोटोग्राफर हो, एक्टर हो, सबका ही बिजनेस फ्लॉप था। हम सबके पास बहुत प्रॉब्लम्स थी फाइनेंशियली, देन मॉरली, इमोशनली। जिन लोगों का बिजनेस चला है वो सिर्फ एक ही है, दैट इज़ हॉस्पिटल एंड डॉक्टर्स। लेकिन हम लोगों का तो बिजनेस कुछ नहीं चला, बट येस, now crossing our fingers and everything will be fine inshallah. You know, yeah, absolutely. Actually ramp walks sare band the, but kyunki ab sare fashion week start ho rahe hain, so I'm going Delhi soon for a big fashion event and I'm about to go Seoul, Korea, South Korea for a very big fashion designer event, and apart from that I'm about to go to Hyderabad for a beautiful Telugu cinema, which you all gonna see that because it's gonna be in a very big budget. Apurva Mittal. Thank you. Thank you. पहले तो नमस्ते एवरीवन, और मैं तहे दिल से सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। और मुझे अवार्ड मिला है एज मोस्ट वर्सेटाइल एक्ट्रेस कम सोशल वर्कर। तो एक्ट्रेस वाइज मैंने थिएटर्स किए गैरी रिचर्डसन और एलेक पदमसी के साथ एट काला घोड़ा प्रेस क्लब, योर क्लब इन मुंबई।
मेरी पहली डेब्यू फिल्म थी जर्नी बॉम्बे टू गोवा विद राजू श्रीवास्तव एंड सुनील पाल एरोस. उसके बाद आई हैव डन वसूल राजा MBBS विद कमल हासन सर. मैंने यार्डिनी मोहिनी किया है विद धनुष. आई हैव डन परमशिवम विद अजीत हु इज लाइक अ तलाइवा. और उसके अलावा आई एम द ब्रांड एम्बेसडर फॉर सेल्स. इट्स फॉर हार्ट सर्जरी ऑफ अंडर प्रिविलेज किड्स. आई एम ऑल्सो एसोसिएटेड विद सिम्स हॉस्पिटल इन चेन्नई वडीपलिनी फॉर कैंसर पेशेंट्स. तो मैं और वाड़िया हॉस्पिटल CPAA फॉर कैंसर एंड ऑल्सो विद पीपल कैटल फॉर एनिमल वेलफेयर फॉर एनिमल सेफ्टी. तो मैं जितना कुछ काम करती हूँ मेरा उसका 20% 30% ऑफ द शेयर जाता है टू दी NGOs दैट आई एम वर्किंग फॉर. और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जितना भी कर सकूँ दुनिया के लिए करूँ. इसलिए क्योंकि मैं एक बहुत छोटे विलेज से आई हूँ. मेरे डैड खुद फिल्म इंडस्ट्री से थे, उनकी खुद की पब्लिकेशन कंपनी थी. लेकिन मैंने अच्छे दिन भी देखे और हार्ड डेज भी देखे. और मैंने मेरे डैड को हार्ड टाइम में हमको आगे लाते हुए देखा है. तो मुझे बहुत कुछ दुनिया के लिए करना है एंड आई एम रियली ग्रेटफुल एंड ऑनर्ड. ये मेरा 7th या 8th अवार्ड है फॉर सोशल वर्क. और मैं बहुत कुछ देना चाहती हूँ दुनिया को. और ज़रूरी नहीं होता कि आपके पास बहुत सारा रिश्वत हो तो आप खुशियाँ दे सके. खुशियाँ आप चंद मौक़ों में भी दे सकते हो. जैसे मैं हर साल क्रिसमस के दिन एक क्लाउन वाला आउटफिट पहनती हूँ, एक कॉस्ट्यूम पहनती हूँ जो आपके मेरे इंस्टाग्राम पे व्हेन यू गो ऑन वेदिका ऑफिशियल यू कैन चेक इट. तो वो क्लाउनी आउटफिट पहन के मैं सारे बच्चों को चॉकलेट्स देती हूँ. इट्स लाइक बीइंग अ सांता क्लॉज टू गिव अ स्माइल. सो या दैट्स इट एंड अ लॉट ऑफ टॉक्स. थैंक यू सो मच रोमन हेनरी वांट टू कम. थैंक्स. हाय माय नेम इज कोमल ठक्कर एंड really thank you so much FMBAF and Global Excellency जो जिन्होंने मुझे most stylist best actress का अवार्ड दिया है. एक बार फिर से नहीं, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है और मैं मुझे किस में सब में देखना है. दिस या रेडी. हाय दिस इज कोमल ठक्कर. थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी ब्यूटिफुल अवार्ड मोस्ट स्टाइलिस्ट एक्ट्रेस FMBAMC. एंड बहुत अच्छा लग रहा है बिकॉज पूरा साल 2020 कोविड के डर में के मारे गया एंड 2021 की शुरुआत इतनी अच्छी हुई. सो थैंक्स अगेन FMBAF.